ये रहा मेरा बाइक। तो इसको सबसे पहले अच्छे से पोछा मारते हैं और उसके बाद इसको लेके जाएंगे सर्विसिंग करने के लिए। अच्छे से मैंने क्लीन कर दिया इसको, देखो लोग देख सकते हो। और अभी चलते हैं इसको सर्विसिंग सेंटर में ले जाके इसका जो मोबिल चेंज करेंगे और बहुत कुछ है इसका मैं चेंज करूँगा। तो आगे वीडियो में तो नहीं देखें हमारे साथ। तो गाइस अभी इस बाइक पे मोबिल डाउन हुआ है और आपको दिखाऊंगा। ये रहा मेरा बाइक और यहाँ पे रहता है एयर फिल्टर, और एयर फिल्टर की जो कंडीशन है वो आपको दिखाऊंगा। रुको एक मिनट। ये रहा एयर फिल्टर, बिल्कुल गल चुका है, आप लोग देख सकते हो, बिल्कुल गल चुका है एयर फिल्टर। और ये सब मेरा बाइक में चेंज होगा एयर फिल्टर। ये रहा न्यू एयर फिल्टर, ये चेंज होगा। और ये पीछे का ये मोटोल का मोबिल ये चेंज होगा। तो वो गाइस ये जो है ये न्यू है, और देखो कितना ब्लैक शू है अभी। और ये ओल्ड वाला है, एक पुराना वाला है। A few moments later. तो गाइस मैं आपको बताऊंगा इस बाइक में मैंने क्या क्या चेंज किया है, वो मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले मैंने, अगर उस साइड आओ तो मैंने इसमें मोटोल का मोबिल डाला है इसमें। और उसके बाद यहाँ पे एयर फिल्टर भी डाला है। और ये जो देख रहे हो आप लोग, इसके अंदर ब्रेक शू है, मैंने ब्रेक शू भी लगाया है। उसके बाद ये जो देख रहे हो ये वाला, इसको भी चेंज किया है। ये BS6 का है, तो मेरा वाला तो BS4 है, लेकिन ये जो रोड है ये BS6 है, BS6 का रोड है ये। और उसके बाद मैंने क्या क्या चेंज किया मैं आपको बताऊं, और आप लोग बताना। मैंने एक यहाँ पे एक स्टिकर लगाया है मोटोल का, आप लोग बताना ये कैसे लग रहा है यहाँ पे। और यहाँ पे भी तो यहाँ पे भी एक है। और अंदर थोड़ा सा वायरिंग में थोड़ा सा प्रॉब्लम था वायरिंग में, तो वो भी चेंज किया है। तो चेंज नहीं किया, मतलब वो ठीक किया है। और दिखाता हूँ आपको। पहले क्या हुआ था, पहले मेरा जो ये इंडिकेटर
ये इंडिकेटर जलता था, लेकिन ये वो इंडिकेटर नहीं जलता था। कभी कभी जलता था, कभी कभी जलता था और कभी कभी नहीं जलता था। तो अभी तो ये चल रहा है फिलहाल। और उसके बाद यहाँ पे देखो एक लाइट है, देखो। हाँ, अगर ध्यान से देखोगे तो आप लोगों को दिखेगा। देखो यहाँ पे एक लाइट है। तो ये वाला लाइट पहले टिक था, लेकिन ये जो है वो अच्छा नहीं था। वो मतलब ख़राब हो गया था। लेकिन मुझे तो लगा ये ख़राब हो गया, लेकिन ख़राब नहीं हुआ। तो अंदर से जो वायर है वो कनेक्शन टूट गया था। तो इसके कारण मैंने यहाँ पे वो भी लगा दिया। और अभी देखो यहाँ पे लाइट जल रहा है, देख सकते हो। तो मैंने इन सब, ये जितना भी है, ये सब मैंने अराउंड अंडर 1000 का अंदर मैंने किया था। और आप लोग बताना मेरा आज का ब्लॉग कैसा लगा। उम्मीद है आप सबका अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब भी करके जाना।